अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज हमारे पास एक हायर की फ्रिज है जिसका मॉडल है 306। तो ये इन्वर्टर फ्रिज है, तो इसका कंप्रेसर स्टार्ट नहीं ले रहा। तो आपको चेक करना बताएंगे इसकी किट का इशू है कि कंप्रेसर खराब है। तो किस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि इसका किट का मसला है कि कंप्रेसर का। तो सबसे पहले हम इसे अब चलाते हैं। ये हमने इसका स्विच लगा दिया, फिर हम इसे ऑन करते हैं। ये ऑन हो गया। देखिए ये 3.3 एम्पीयर पे गया है, तो इसका कंप्रेसर अभी स्टार्ट नहीं लिया। तो अब हम इसे चेक करते हैं कि इसका किट का इशू है कि कंप्रेसर का। सबसे पहले हम इसे बंद करते हैं। तो इसकी किट को हम उतार लेते हैं पहले। किट उतारने के बाद ये जैक के ऐसे पहले उतारेंगे। इसकी जो सी ये पहली दो वारें हैं, इसमें 220 वोल्ट आएंगे, 2 वोल्ट बनाने चाहिए डीसी। हमने अब ये चेक करने इसमें वोल्टेज आ रहे हैं। अगर वोल्टेज आ रहे हैं तो इसके बाद हम अगला काम करेंगे। मीटर को हमने ये सेट कर लिया एसी पर। तो अब हम चेक करते हैं कि इसकी जो सी ये ब्लैक और ये जो सी है ब्लू, इस पे 220 वोल्टेज आ रहे हैं। तो ये देखिए इसके वोल्टेज आ रहे हैं। तो अब हम इसके डीसी वोल्टेज चेक करेंगे, वो आ रहे हैं। इसको पहले हम डीसी पे कर लेते हैं। इसकी ये दो वारें डीसी वोल्टेज की हैं। देखिए ये 2.5 ये डीसी वोल्टेज इसके आ रहे हैं। इसका मतलब इसकी ये किट ठीक है, ऊपर से वोल्टेज आ रहे हैं। तो अब हम इसका कंप्रेसर चेक करते हैं। कंप्रेसर ठीक है, इसकी वाइंडिंग ठीक है। इसको हम कंटिन्यूटी भी करेंगे। अब हम चेक करेंगे इसको तीनों पॉइंटों पे एक जैसी रीडिंग आनी चाहिए। वो तो मीटर भी लगा मीटर में ये देखिए मीटर पे आ रहा है 20 और दूसरी तरफ लगाएंगे तब भी ये 20 और अब इस तरह लगाएंगे तब भी 20 का कंप्रेसर ठीक है। इसकी शार्ट भी चेक कर लेंगे हम, कहीं शार्ट तो नहीं है। तो इसका कंप्रेसर ठीक है। तो कंप्रेसर चेक करने के लिए ये लैदा से किट है, तो इसको हम लगा के चेक कर लेंगे। अगर कंप्रेसर ऑन हो गया तो कंप्रेसर ठीक है, इसका किट का ही मसला है। अभी तक तो हमें किट का मसला इशू लग रहा है। ये इसकी किट है। तो अब ये हमें हमारे पास एक किट है, ये लगा के चेक करेंगे इससे ऑन होता है कि नहीं। ये इसके साथ हमने किट को अटैच कर दिया। तो अब हम इसे चलाएंगे। ये हमने चला लिया इसे। तो ये कंप्रेसर ने स्टार्ट ले लिया। अब ये 0.3 एम्पीयर ले रहा है, अब 4 हो गए हैं। तो इसका कंप्रेसर चला गया। तो इसका मतलब है कि कंप्रेसर ठीक है, इसकी जो किट है इसका मसला है। तो अब हम इसकी किट नहीं डालेंगे। तो ये देखिए कंप्रेसर चल रहा है, 0.3 एम्पीयर ले रहा है। तो इसकी जो डिस्चार्ज है वो भी गर्म होना शुरू हो गई। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि कंप्रेसर का मसला है किट का।